एक दुकानदार ने अपना माल सूची मूल्य से आधे मूल्य पर बेचा और इस प्रकार उसे 20% की हानि हुई। उसने यदि सूची मूल्य पर बेचा होता तो अधिलाभ की प्रतिशत बताइए। देखिए अंकित मूल्य और क्रय मूल्य का जो रेशियो होता है 100 माइनस हानि 100 माइनस छूट। तो देखिए 100 माइनस हानि कितना हो रहा है उसे 20% का, 100 माइनस आधा दे रहा है, इसका मतलब 50% छूट दे रहा है। ठीक, तो अब देखिए ये हो जाएगा 80 और ये हो जाएगा 50। इसका लागत मूल्य 50 है, अंकित मूल्य 80 है। बोला अंकित मूल्य बेचेगा तो कितना का लाभ होगा 30 का, 30 का लाभ होगा कितना पे 50 पे, और परसेंट के लिए 100, 50 दूना 100, 30 दूना 60, तो 60% इसको लाभ होगा।